فيهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في الإمام المبين صدق الله العلي العظيم. سلام. اللهم صل على محمد وعلى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا ربتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل قال السلام عليك يا أمة فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدام يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا سام وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمام فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمام إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدام السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي يا وسيم وخليفتي وصاحب لباي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء
ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وأومي بيده اليمنى إلى السلام وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلاتك بركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي عليهم واذهب عنهم الرجس وتطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مدحيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومأذن الرسالة هم فاطمة بأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبريل يا ربي أتأذنني أن أحبط إلى العرش لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فحبت الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلام يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مدهيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام يا أمين أهل الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء وقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من فضل عند الله؟ فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الآل وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمن وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقون. فقال عليا إذا ولى فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة
وقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في مهذل من محافل أهل الآل وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله حما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا قضى الله حاجة فقال علي إذا ولا فزنا وسئلنا وكذلك شيعتنا فازوا وسئلوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة سلم الله سلم الله Bye.
Oh, yeah.
पिलाओगे कुछ का दुरोती है
फिर हमको सर रंगे सुए शाम हमें ले चले दो, पहुंचे जो शहर शाम में हम सब कुशादा मोबाजारियों में चोरियों दादा चढ़ाताइयों में चोरियों बेटी अली की आपके सामने इशारतन कह दूं ताकि आपको अंदाजा लगे इस बात का
महसूस तो आप नहीं कर सकते कि कौन आ रहे हैं, क्या मुसीबतें सहकर आ रहे हैं, मगर अंदाजा पूरा कर सकते हैं कि कौन आ रहे हैं। शाम में इमाम फरमाते हैं कि एक मुसीबत शाम में ऐसी पड़ी कि हम घराने अहले बैत को बर्दा फरोशों के बाजारों में गुलामों और कमीजों की तरह बेचने की कोशिश की है। और इमाम फरमाते हैं कि कोठों से गर्म पानी और आग फेंका जाता है और एक मुकाम ऐसा आया था कि आग मेरे सर पर लगी कि आग मेरे सर से उतर कर मेरे नीचे मुबारक तक पहुंच गई, मेरा सर मुबारक जल गया। और एक मुकाम पर ईमान फरमाते हैं ऐसी मंजिल आई शाम में कि जहां शिमर मलून ने एक निला बुलंद की। क्या निला थी? कि ये कहता हुआ जा रहा था कि जिस जिसको अली से बदले लेने हो वो आए औलादे अली से बदला लेने। इतने मुंदर मलाइन ने पूछा मौला का बदला आपने दिया? फरमाया हाँ बदला हमने दिया। कहा कैसे बदला दिया? तो इमाम ने तुम्हें एक दूंगा कहा, खत्म हो गई बात। इमाम ने फरमाया ऐसे हमने बदला दिया, बदला जब तमाम हुआ तो ना मैंने फूफी को पहचाना ना फूफी ने मुझे पहचाना। तुम्हारा लोग होता है मुकम्मल करबला भूल गए। ऐसी मुसीबत है शाम में मुकम्मल करबला भुला दी गई सज्जाद ने पूछा माला क्या कुछ याद नहीं रहा करबला का? उनके आंसू रोकर इमाम ने फरमाया ऐसी मुसीबत करबला में सज्जाद पर पड़ी कि जो कब्र तक सज्जाद भूलेगा नहीं। पूछा मौला क्या मुसीबत पड़ी करबला में आपका? देखे करबला आ रहे हैं, करबला आ रहे हैं, अब ये मुकाम पर आ रहे हैं तो सारे मुकाम के सारे मसाए अब याद आएंगे ना, याद आएंगे ना। करबला की ऐसी मुसीबत है, बीमार फरमाता है कि मैं ये मुसीबत मरते दम तक नहीं भूल सकता। कौन सी मुसीबत मौला? फरमाया कि मुझे 11 मुहर्रम की सुबह को मेरे बाप के लाशे से ऐसे गुजारा गया था, ऐसे लग रहा था जैसे मेरा मेरे बाप से कोई ताल्लुक ही नहीं। अरे मुझे इतनी मोहल्लत भी नहीं दी गई कि अपने बाबा को दफन करके आ जाऊं। अल्लाह जाने बस ये एहसास की बात है कि जरा सोचे कि वो बीवी जिसको बड़ी हसरत की वतन वापस जाने की, वो बीवी अब शाम में रह गई। ज़ैनब किस तरह पलटी शाम से ये ज़ैनब का दिल जाने। हार बाबे अल्लाह करबला की जमीन पर यह काफिला पहुंचा। उलमा लिखते हैं और अमा लिखते हैं अब ये वो मंजिल थी कि जैसे करबला की जमीन पर वापस वारिद हुए ज़ैनब ने महफिल का पर्दा हटाया, जैसे ही भैया की खबर नजर आई ऐसे अपने आप को नाते की बुलंदी से गिराया जैसे अब्बास बेदस्त हो कर सके। जमीन पर आ गई अल्लाह अकबर, बड़ा कयामत का जुमला। उलमा लिखते हैं कि शहजादी अब कब्रे हुसैन पर पहुंची कैसे? लिखते बड़ा इशारा तो लिख दिया, बड़ा इशारा तो लिख दिया।
पहुंची, जेल से अली अकबर के लाशे पर हुसैन पहुंचा। कैसे हुसैन ने अल्लाह ने मजलिस में लिखा था जानू व जानू रसीद, कोहनियों के बल हुसैन जवान के लाशे पर आया। अब यही हाल ज़ैनब का है, कोहनियों के बल हजरत मुहम्मद हुसैन। मैंने खुद इस मजलिस में वादा किया था आपसे और वादा किया था यूं का इस्तेमाल करूंगा। कौन सा जिस्मों से सरों को जुदा करने का दिन, और वही का दिन कौन सा पामाल जिस्मों से सरों को मिलाने का दिन। खबर मुबारक इमाम माजूम ने खोली, अब सारे सर आए हुसैन का सर हुसैन के जिस्म मुबारक से इमाम माजूम ने मिलाया, पाई भी अली अकबर का लाशा। तवज्जो चाहूंगा, चाहे किसी जिले पर माले मजलिस हासिल हो जाए, देखिए जवार यहाँ तशरीफ फरमा है, जवार यहाँ तशरीफ फरमा है। जब ज्यारत पढ़ते हैं वहां जाकर, गौर करके पढ़े ये जुमले, पाई की अली अकबर का लाशा। इमाम सज्जाद ने सर अली अकबर को जिसमे अली अकबर से मिलाया, एक मरतबा ये सर देख और रही है ज़ैनब दे रही है, ज़ैनब दे रही है। एक एक सर देखी भैया के सर को दिया, अल्लाह जाने कितनी देर के बाद ज़ैनब ने सर हुसैन को दिया होगा, सर अली अकबर को दिया। उसके बाद बीमार ने कहा कि छुट्टी अम्मा मेरे भैया अली अकबर का सर भी दीजिए, मेरे भैया का सर भी दीजिए। ज़ैनब मुतहय्यर परेशान है, एक मरतबा अली अकबर का सर निकाल कर बीमार को दिया। बीमार ने वो नन्ना सा सर लिया, तवज्जो, बीमार ने वो नन्ना सा सर लिया, हुसैन के सीने पर रखा, हुसैन के सीने पर रखा। फुकी ने तड़प कर पूछा, बेटा ये मेरे भैया के सीने पर ये गोश्त का टुकड़ा क्या है? नहीं पहुंचे आप, ये गोश्त का टुकड़ा क्या है? सकीना की माँ दिखाई नहीं देती। दौड़ कर जब खबर हुसैन पर आई तो देखा कि खबर से चिमट कर शहजादी लेटी हुई है। जब हाशाना हिलाया शहजादी का तो ऐसे
जैनब की तरफ के अरबाब ने देखा जैसे किसी नींद से उठाया जाता है ना, चौंक कर देखा जब क्या माजरा है। कहा बीबी वतन वापस जाना, एक जुमला कहा बीबी, जुमला का बड़ा कयामत का जुमला है। एक मरतबा फरमाया ऐ शहजादी वतन किसके लिए जाऊं, वतन किसके लिए जाऊं, ये मेरे वाली की खबर है या मेरा 6 माह का दफन है, एक बच्ची शाम में दफन है, रबाब का सब कुछ उजड़ गया, अब वतन रबाब किसके लिए जाए। अजादारों और करबला जाकर अगर आए हैं हम अजादार जव्वार, अगर करबला से जब लौटने का दिन होता है ना, वापस जाने का जिस दिन होता है ना, दिल नहीं चाहता, दिल नहीं चाहता। अब ये कि सवारी में सवार हुए जब तक रोजे को देखते जाते हैं रोते जाते हैं ना, जरा सोचे ज़ैनब का दिल कैसे गवारा कर रहा होगा कि भैया की कब्र को अलविदा ज़ैनब कैसे हजरत अल हुसैन छोड़ रहा हूँ। मदीने पहुंचे, जब मदीने के करीब थे इमाम ने हुक्म दिया बशीर से जा हमारी आपत का शेर कहे। बशीर ने आकर सदा बुलंद किया है मदीने वालों मदीना रहने के काबिल ना रहा, हुसैन कत्ल कर दिए गए, हुसैन का सर नोके नैजा पर बुलंद किया गया, दयार बदयार किराया गया, लोग जौग दर जौग घरों से निकले, कोई मुंह पर तमाचे मारता था, कोई सीने पर हाथ मारता था, कहता जाता था हाय हुसैन हमारा नहीं आया। इस तरह से इस्तकबाल हुआ अहले हरम, और जब आए हर एक आगे बढ़कर इमाम सज्जाद को पुरसा देने आगे बढ़ा है, इसी आलम में लोगों ने ये देखा कि बीमार खड़ा हुआ, बीमार खड़ा हुआ है, एक दूसरे को कोनी मारी का इमाम मासूम जमाने की हुज्जत इस्तादा है, कुर्सी ले आ, कुर्सी ले आ। जब इमाम के लिए कुर्सी लाई गई और कहा गया मौला तशरीफ रखे, धाड़े मार मार कर बीमार रोने लगा, धाड़े मार मार कर बीमार रोने लगा। सबक पूछा गया मौला रोते क्यों है, रोते क्यों है, रोकर इमाम ने फरमाया आज मैं तन्हा खड़ा हूं तो मेरे लिए कुर्सी आ रही है, वहां शाम के बाजार में 72 घंटे हम खड़े थे, अरे मैं तन्हा खड़ा नहीं था, तो भी ज़ैनब भी खड़ी थी, अरे कोई तेरी ज्यादा ऐसा नहीं हो जो आज ये कह दो, अरे काफी दिनों से खड़े हुए हुए पढ़े, मगर ये कि एक जुमले पर मैं जिक्र का इख्तिताम करूंगा, ये कज़ावात अमीरुल मोमिनीन की बात है कि एक मुकाम ऐसा था, तवज्जो चाहूंगा मैं इस जुमले पर खत्म कर रहा हूँ, एहसासात को जगाए अपने इस जुमले पर, कि एक मरतबा हुआ ये कि ज़माने इमाम में किसी ज़ईफा का जवान मारा मैं थम कर पढ़ूंगा, आप मुतवज्जे होकर सुनो, थोड़ा आराम ले ले, फिर आपको पुरसा देना। ज़ईफा का जवान मारा, और जब हाथी पकड़ा गया इमाम ने उस ज़ईफा को बुलाया, मालूम ये चला कि उस जवान का सिवाय ज़ईफा मां के अलावा कोई नहीं, और कोई नहीं। इमाम ने पूछा क्या फसास लेना चाहती है, बदला लेना चाहती है? नहीं मौला, मैं इससे ज्यादा सवाब की हकदार बनना चाहती हूँ। क्या मैं ये चाहती हूँ कि इस खातिर को, मेरे जवान के खातिर को शहर बदल कर दिया जाए, इसे शहर से निकाल दिया जाए। अच्छा मंजूर तो है बात, मगर वजह तो बता। अब सुने देखे ज़ैनब की आमद है कब्र रसूल पर, मैंने जुमले का सहारा इस वजह से लिया, सारे मसाइब आपने सुन लिए ना,
नाना ना महरमों का मजमा ना होता तो बाजुओं की नींद दिखा। ये सारे जुमले आपके सुने होंगे, मैं अलग नौइयत से पढ़ने जा रहा हूँ, ये एक जुमला। तब इमाम मासूम ने उससे पूछा कि क्यों इसे शहर बदल करना चाहती है। कहा मौला अगर ये शहर में रहेगा जब भी मुझे ये नजर आएगा मुझे मेरा जवान याद आएगा। आपने जब भी आदमी के चेहरे पर नजर पड़ेगी मुझे मेरा जवान याद आएगा। अब ज़ैनब ने आकर खबरे रसूल मरे के जुमला का सारे मसाए सुनाए ज़ैनब ने के जुमला का। अरे नाना सारे मसाए ज़ैनब बुलाने को तैयार है मगर एक ऐसी मुसीबत जो तेरी नवासी पर पड़ी मरते दम तक नहीं भूल सकती। कयामत के दिन शिकायत करूंगी बारगाह इलाही में। पूछा क्या मुसीबत बेटी? फरमाया नाना करबला से कूफा, कूफा से शाम अली अकबर का खातिल मेरे सामने आता था, मुस्कुराते जाता था, कहते जाता था अरे मैं नहीं तुम्हारे जवान के मन में हरी को
चहलुम के लिए आ
चढ़ जाए जारी गई हूँ, फिर से कभी उम्मीद
के लिए काफिला जा रहा।
जी
वक्त हो गया था Thank you.